हेलो एंड नमस्कार दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ प्याज से बनने वाली होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। दोस्तों होम्योपैथिक में इस मेडिसिन का बहुत ही बेहतरीन तरीके से उपयोग किया जाता है। दोस्तों ये मेडिसिन प्याज से बनाई जाती है, जिसका उपयोग अगर किसी व्यक्ति को सर्दी जुखाम रहता है, नाकें बहती रहती हैं, आँख से पानी आता है, तो इस कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। जब भी किसी व्यक्ति को सर्दी की शिकायत है, आँख से पानी बह रहा है, नाक से पानी बह रहा है और आँखों में बहुत ही ज़्यादा खुजली है, सर्दी की शिकायत है, जुकाम की शिकायत है और इसके साथ साथ उसे बहुत ही ज़्यादा छींकें आ रही हैं, तो इस कंडीशन में हम इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। दोस्तों उस मेडिसिन का नाम है एलिम-सिपा। दोस्तों आज मैं आपसे एलिम-सिपा के बारे में बात करूंगा और किन किन परिस्थितियों में हम एलिम-सिपा का उपयोग कर सकते हैं और इसके साथ साथ हम एलिम-सिपा और किन कंडीशन में हम यूज कर सकते हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है, अंत तक बने रहिए। मैं डॉक्टर रवि, आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि सर्दी के केसेस में, ज़ुकाम के केसेस में और छींके आने के केसेस में एलिम-सिपा का उपयोग किया जाता है। उन लोगों में जिनको ज़ुकाम है, उनमें ऐसा देखा जाता है कि आँख से पानी आता है और नाक से पानी आता है। नाक से पानी आने की जो समस्या होती है वो बहुत ही आम होती है। ज़्यादातर केसेस में नाक से ही पानी आता है और जो पानी रहता है वो एक्रिड नेचर का होता है, जलन देने वाला महसूस होता है। अगर पानी नाक से निकल रहा है तो इस जगह पे आपको जलन महसूस होगा, बहुत ज़्यादा जलन महसूस होगा। वो पानी एक्रिड नेचर का रहता है। ये सारी प्रॉब्लम एलिम-सिपा का कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। यदि किसी व्यक्ति में ऐसी समस्या देखने को मिलती है तो ये मेडिसिन उस व्यक्ति के लिए रामबाण का काम करेगी। दोस्तों एलिम-सिपा सर्दी जुकाम के साथ साथ एलर्जी के केसेस में भी बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी की समस्या है, जैसे सुबह वो उठता है तो छींकें उसकी आनी स्टार्ट हो जाती है और इसके साथ साथ उसका नाक भी बहना शुरू हो जाता है, अगर ऐसी समस्या है तो इस कंडीशन में ये मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। कुछ पेशेंट में ऐसा देखा गया है कि उसे सर्दी जुकाम है, लेकिन इसके साथ साथ वो सिर दर्द की समस्या भी बताता है। अब यदि ऐसा कोई सिम्टम है आपको कि जुकाम के साथ साथ सिर दर्द हो रहा है और जो उसका सिर दर्द है कब बढ़ता है, जब वो गर्म रूम में रहता है या फिर बंद कमरे में रहता है तो उसका सिर दर्द बढ़ जाता है। उसको आराम कब मिलता है, जब वो खुली हवा में सांस लेता है, ठंडी हवा में सांस लेता है, बाहर घूमता है तो उसे बहुत ही आराम मिलता है। नाक से जो पानी बहता रहता है वो भी बंद हो जाता है और सिर दर्द में भी उसे बहुत ही राहत मिलती है। अगर इस तरह के सिम्टम्स दिखाई देते हैं तो आप समझ लीजिए कि ये एलिम-सिपा का कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। यानी कि अगर ऐसी सिम्टम्स किसी पेशेंट में दिखाई देता है, किसी व्यक्ति में दिखाई देता है, तो अगर आप उसे एलिम-सिपा का डोज़ देते हैं तो निश्चित तरीके से उसके जो तकलीफ़ होगी वो ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों अगर आप इस कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज़ मात्र 3 से 4 बार अगर आप कर लेते हैं तो आपको बहुत ही राहत मिलेगा। फीमेल सिम्टम की बात करें तो फीमेल को जब मासिक धर्म आता है तो उस दौरान उसको सिर दर्द होने की शिकायत होती है। वो चाहती है कि वो ठंडी हवा में पंखे के नीचे लेटी रहे, ऐसा सिम्टम देखने को मिलता है। जब भी किसी महिला को मासिक धर्म के साथ साथ सिर दर्द होने की शिकायत होती है और मासिक धर्म के साथ साथ ख़त्म होने की शिकायत होती है तो आप समझ जाइए कि एलिम-सिपा देने की ज़रूरत है। दोस्तों अगर सैलेड खाने के कारण पेट में बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है
तो इस कंडीशन में ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। और इसके साथ साथ अगर सर्दी ज़ुकाम है और उसके साथ साथ कान दर्द कर रहा है तो ये मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस मेडिसिन को हम कितने कितने बूंद यूज़ करना है। दोस्तों, इस मेडिसिन का हम 5-5 बूंद 3 बार आपको लेना है, सुबह, दोपहर और शाम। अगर आपकी सीवियरिटी के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा है तो इस मेडिसिन का 5-5 बूंद दिन में 4 से 5 बार लें, आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। आशा करता हूँ मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।